नमस्कार। सिद्धि आयुर्वेदा क्लिनिक में आपका स्वागत है। यदि आप रात में आने वाली खांसी से परेशान हैं, तो इसके लिए मैं आपको बहुत ही आसान घरेलू उपचार बता रहा हूं। इसके लिए आप आधा चम्मच अजवाइन को पान के पत्ते में लपेटकर रात में सोने से पहले इसे अच्छे से चबाकर इसे चूस कर इसका रस निकल जाए। इसका नियमित रूप से 1 हफ्ते तक सेवन करने से रात में आने वाली खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। ऐसी और स्वास्थ्य संबंधी जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब करें।